दोस्तों, आज इस लड़के के खेत के सभी फसल के दाने को बटेर चुग जाती हैं। यह लड़का बटेर से बहुत परेशान होता है। फिर इसके दिमाग में एक देसी जुगाड़ आता है। यह तुरंत खेत के सामने एक गड्ढे को खोद देता है और उसके ऊपर कार्टून को लगा देता है और कार्टून को एक धागे से एक डब्बे में बांध देता है और कार्टून के ऊपर चारा डालकर छोड़ देता है। अब बटेर जैसे ही चारा चुगने के लिए कार्टून के ऊपर बैठती है, वह गड्ढे में गिरकर फंस जाती है। यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाई गई है। आप किसी पंछी को पकड़ करके ऐसा ना करें।